सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे पोल्ट्री फार्म का शेड लगने का काम स्टार्ट हो चुका है और आज करीब करीब हमारा दूसरा दिन है। तो मैं यहाँ शेड के ऊपर का व्यू आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ। आप देख लीजिए, ये एक साइड है, सेम टू सेम उस साइड भी है। तो कुछ इस तरीके का हमारा पोल्ट्री फार्म का ऊपर का व्यू है। ये हमारी उस साइड का व्यू है जिस तरफ शेड लगना अभी बाकी है। तो आप देख सकते हैं, अगर आप फुल डिटेल में जानना चाहते हो तो इस चैनल पर आपको पूरा वीडियो अपलोडेड मिल जाएगा। तो इसी तरह मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय।